ये देखिए हम चिड़ियाघर में आए हैं। ये हमारा दोस्त है कालू कपड़े का। यहाँ शेर ये तो बच्चा टैक्सी है। आजा आजा आना भी और देखेंगे तो नमूना आ जल्दी यहाँ। अबे आ जाओ मशक्कर। ना 5 मिनट और बुला ले बस। तो आराम से देखते हैं यार। इसकी गाड़ी घुमाने के लिए वीडियो में क्या क्या शेर वेर किधर है पूछना। टाइगर देखते हैं टाइगर कहाँ मैं पे उधर से आ गए। किधर है शेर वेर वीडियो इनसे पूछते हैं। ये देखा इनने तो देखा होगा भैया टाइगर कहाँ पर है। टाइगर दिख रहा है टाइगर एंड